हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक। मैं हूं संजय और आप देख रहे हैं फैमिली हेल्थ केयर यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं कैल्शियम को लेकर के कि बॉडी के अंदर अगर कैल्शियम की कमी हो गई है तो आपको क्या क्या कॉम्प्लिकेशंस होने वाले हैं और क्या क्या प्रॉब्लम्स होने वाली है, तो इसको हम कैसे पूरा करेंगे। क्योंकि आपके बॉडी के अंदर कैल्शियम का होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो इसे पूरा समझने के लिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब होते ही बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं नई वीडियो अपलोड करूं उसकी इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। क्योंकि मैं इस टाइप की बहुत सारी वीडियो लेकर के आने वाला हूं जो आपके हेल्थ से रिलेटेड होगी, जो आपके जीवन को बिल्कुल सुखमय और खुशहाल बनाने में मदद करेगी। तो चलिए दोस्तों, बात हम करते हैं अपने मेन टॉपिक पर। तो आज का टॉपिक है कैल्शियम। तो कैल्शियम आपके बॉडी के अंदर होना इतना ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि कैल्शियम जो होता है एक ऐसा सूक्ष्म पोषण तत्व होता है कि जिसकी अगर आपके बॉडी में कमी हो जाए तो आपके बॉडी के अंदर जितने भी सूक्ष्म तत्व हैं, जैसे विटामिन ए हो गया, सी हो गया, विटामिन बी हो गया, फिर विटामिन के हो गया, या फिर प्रोटीन जैसे जितने भी सूक्ष्म पोषण तत्व हैं वो प्रॉपर तरीके से आपको बॉडी को नहीं लगते हैं, यानी कि उनका यूज नहीं हो पाता। तो ये सारे के सारे सूक्ष्म पोषण तत्व आपके बॉडी में प्रॉपर तरीके से लगे, आपके बॉडी में प्रॉपर तरीके से यूज हो, उसके लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी है कि आपके बॉडी में कैल्शियम का सही होना, कैल्शियम का रहना। तो कैल्शियम की अगर कमी होती है तो एक्चुअली कैल्शियम और विटामिन डी और विटामिन बी12 ये तीनों एक साथ चलती हैं। इन तीनों में से किसी के भी कमी होने पर एक जैसे कॉम्प्लिकेशंस आते हैं, एक जैसी प्रॉब्लम आती है। तो इन तीनों को ही बरकरार रखना पड़ता है और तीनों को ही कायम रखने के लिए बहुत ज़्यादा आपको किसी दवा या इलाज की ज़रूरत नहीं पड़ती है। मात्र आप अपने खान पान से ही जो है आप इन तीनों की कमी को बिल्कुल पूरा कर सकते हैं। बहुत ही आसान तरीके पर हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कॉम्प्लिकेशंस की कि अगर कमी आती है तो प्रॉब्लम आपको क्या होने वाला है। तो सबसे पहले हड्डियां कमजोर पड़ जाती हैं और आपके जोड़ों में दर्द होगा, कमर में दर्द होगा, बिल्कुल हड्डियों में दर्द रहेगा, दुखता रहेगा, हड्डियां पूरी बॉडी आपकी जो है दुखती रहेगी। दांतों में दर्द रहता है, दांत जो है हिलने से लग जाते हैं, वो लोड नहीं ले पाते, कुछ भी खाते हैं तो कोई भी हार्ड चीज को अगर आप खाना चाहते हैं तो दांत में दर्द होने लग जाता है और दांत से दांतों के बीच में गैपिंग बढ़ने लग जाती है। तो ये सारी प्रॉब्लम्स जो है आती है कैल्शियम की वजह से। हड्डियों में टकराव, हड्डियों में आवाज आती है, जैसे योग प्राणायाम करते हैं या फिर उठते बैठते हैं तो घुटनों से आवाज आती है, आपके जोड़ों से आवाज आती है, इस टाइप की प्रॉब्लम होती है। अगर इन तीनों में से किसी के भी कम हो जाने की वजह से इस टाइप की प्रॉब्लम आपको देखने को मिल जाएगी। तो अगर कैल्शियम की कमी अगर आपके बॉडी के अंदर हो जाए तो आपको 50 प्रकार का जो है रोग घेरने लग जाता है, क्योंकि अगर कैल्शियम कम पड़ गया तो सारे के सारे न्यूट्रिशंस आपके बॉडी में काम करना बंद कर देते हैं, आपके बॉडी को लगते ही नहीं। तो इसलिए जो है कैल्शियम को पूरा करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। तो कैल्शियम को सही रखने के लिए हम बात करते हैं डाइट्स की कि आपको डाइट्स क्या लेना है। तो कैल्शियम के लिए बहुत ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। कैल्शियम पूरी बॉडी में प्रचुर मात्रा में रहे, इसके लिए आपको ज़रूरी है कि मिल्क प्रोडक्ट का ज़्यादा से ज़्यादा सेवन करें, जैसे दूध हो गया, दही हो गया, छाछ हो गया, पनीर हो गया। इन सब का ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप सेवन करते हैं तो आप देखेंगे कि कैल्शियम की कमी आपके बॉडी में कभी भी नहीं हो रही है। और अनाज की अगर हम बात करें, जिनके बॉडी में कैल्शियम कम हो गया है, हड्डियों में दर्द रहता है, तो आप सिंघाड़े के आटे का सेवन करें, सिंघाड़ा ज्यादा से ज्यादा खाएं, जौ का दलिया या फिर आटे का सेवन करें, चौलाई का सेवन करें, भुना हुआ चना, गाजर का सेवन करें, तो कैल्शियम भरपूर मात्रा में आपके बॉडी को मिल जाएगा। और अगर बेस्ट फल की बात करें तो जितने भी खट्टे फल हैं, जैसे संतरा हो गया, मौसमी हो गया, अंगूर हो गया, ये सारी चीजें आपको लेना चाहिए। इसमें प्रचुर मात्रा में आपको कैल्शियम मिलेगा। और सबसे ज्यादा अगर हम कैल्शियम की बात करें तो सबसे ज्यादा कैल्शियम आपको केले में मिलेगा। तो आपको हमेशा अपने डाइट्स के अंदर केला ऐड करके रखना चाहिए, क्योंकि केले के अंदर बहुत ही प्रचुर मात्रा में आपको कैल्शियम मिल जाता है और आयरन भी मिल जाता है। इसलिए केला जरूर आप खाएं, 1 से 2 केला जो है आपको जरूर डाइट्स में लेना चाहिए डेली। और उसके बाद अलसी का बीज, अलसी के बीज का पाउडर आता है, मैं इसका जो है लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन के अंदर। आप जो है उसका बीज का पाउडर लें और उसको 1 चम्मच दही के अंदर डाल करके अगर आप सेवन करते हैं तो बहुत जल्द से जल्द इन तीनों की कमी जो है प्रचुर मात्रा में पूरी हो जाती है। तो यहां पर अगर हम बात करें जैसे कैल्शियम, विटामिन डी और विटामिन बी12, तो अगर इन तीनों में से किसी भी एक चीज की कमी होती है तो इनके लिए हम अलग अलग आहार बता देते हैं। तीनों को ही अगर आप लेते हैं तो ये तीनों चीजें बिल्कुल भी आपके बॉडी में प्रचुर मात्रा में रहेगी।
जैसे अगर हम बात करें कैल्शियम की, तो कैल्शियम के लिए जैसे मैंने बताया वो आहार लेना है आपको, यानी कि मिल्क प्रोडक्ट ज्यादा से ज्यादा आपको लेना है। और उसके बाद अगर हम बात करें विटामिन डी की, तो उसके लिए आपको कुछ भी लेने की जरूरत नहीं है। विटामिन डी की लोग दुनिया भर का टैबलेट यूज करते हैं, बिल्कुल भी टैबलेट की जरूरत नहीं पड़ती है विटामिन डी की, वो बिल्कुल मार्केटिंग है। विटामिन डी अगर आपको चाहिए तो आप सिर्फ 2-4 मिनट 5 मिनट आप धूप में चले जाइए, और ज्यादा ही अगर कमी हो गई है या फिर आप धूप में नहीं जाया करते हैं तो आप डेली सुबह जो है आप धूप में जा करके आप अपने पेट को एक बार, यानी कि नाभि पर एक बार धूप को दिखा दीजिए 2 से 3 मिनट, उसके बाद एक बार पीठ पर धूप दिखा दीजिए 2 से 3 मिनट। इतना ही के अंदर इतना ज्यादा आपको विटामिन डी मिल जाएगा कि आपका लीवर उसको पचा नहीं पाएगा। तो आपका लीवर सही रहना चाहिए विटामिन डी के लिए, क्योंकि धूप के अंदर सूर्य की रोशनी में इतना विटामिन डी होता है कि उसको आपका लीवर जितना पचा पाएगा उतना विटामिन डी आपके बॉडी को मिल जाएगा। तो उसके लिए जो है आप डेली सुबह जो है एक बार आप अपने नाभि को और एक बार अपने पीठ को आप धूप दिखा दिया कीजिए। और अगर फिर भी विटामिन डी की कमी रह रही है, यानी कि हड्डी जोड़ों में दर्द रह रहा है, तो आप अपने लीवर का ध्यान दीजिए। अगर लीवर सही नहीं होगा तो इन सब का पाचन सही नहीं होगा, और विटामिन डी हो गया या फिर विटामिन B12 हो गया या फिर कैल्शियम होगा, ये आपके बॉडी में नहीं मिल पाएगा प्रॉपर तरीके से। तो इसलिए लीवर का सही रहना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। अगर किसी भी प्रकार से लीवर की प्रॉब्लम है तो मैं लीवर पर स्पेशल सेपरेट वीडियो बना रखा हूं, आप उसको फॉलो कीजिए। आपका लीवर किसी भी प्रकार की अगर प्रॉब्लम है लीवर से रिलेटेड तो वो बिल्कुल 100% दूर हो जाएगा और आपका लीवर प्रॉपर तरीके से काम करने लग जाएगा। उसके बाद विटामिन B12 के लिए अगर आपको लग रहा है कि विटामिन B12 कम हो रहा है तो उसके लिए आप अंकुरित अनाज लीजिए। किसी भी, जैसे चना जब अंकुरित हो जाता है, चना हो गया, मूंग हो गया, मूंगफली हो गया, मेथी हो गया या फिर गेहूं हो गया, जब आप इसको अंकुरित करके लेते हैं तो जो उसका अंकुर होता है, जो अंकुर निकलता है, उसमें सबसे प्रचुर मात्रा में B12 मिलता है। इसीलिए ज्यादातर डॉक्टर सलाह देते हैं या सभी लोग सलाह देते हैं कि आप अंकुरित आहार लीजिए। अंकुरित में विटामिन B12 बहुत ही प्रचुर मात्रा में मिल जाता है, जो आपके बोन्स के लिए, आपके हड्डियों के लिए बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल होता है। तो इसलिए आप जो है अंकुरित आहार लिया कीजिए। उसके बाद अगर हम उपचार की बात करें तो ये जितने भी हैं, यानी कि तीनों ही चीजें, कैल्शियम हो गया, विटामिन B12 हो गया या फिर विटामिन डी हो गया, 40 साल के एज तक बिल्कुल आराम से इसका भरपाई होता रहता है। जो भी आप भोजन, जो भी आप आहार लेते हैं, उससे प्रॉपर तरीके से इसका जो है भरपाई होता रहता है बॉडी में। लेकिन जब आप 45 साल को क्रॉस करते हैं, 40 से ऊपर जब आप होते हैं, तो उस वक्त इन सब चीजों में से कुछ ना कुछ कमियां आने लगती हैं। मैक्सिमम जोड़ों में दर्द होने लगता है, हड्डियां कमजोर होने लगती हैं, हड्डियों से आवाज आने लगती है। इस टाइप की प्रॉब्लम जितनी भी है ये मैक्सिमम 40 साल के बाद होती है। तो 40 साल के बाद ही जरूरत पड़ती है कुछ अलग से अतिरिक्त लेने की, यानी कि कैल्शियम अतिरिक्त लेने की, विटामिन डी हो गया या फिर कोई भी चीजें, ये विटामिन B12 हो गया, इसको अतिरिक्त लेने की जरूरत हमें पड़ती है, खास करके कैल्शियम की। तो जब 40 साल से ऊपर के हो जाएं तो उस वक्त आप जरूर एक बेहतर कैल्शियम की आपूर्ति के लिए आप चूना खाएं। चूना सिर्फ 1 ग्राम। काफी लोग पूछते हैं कौन सा चूना, तो मैं यहां पर बताना चाहूंगा कि जो पान में यूज होता है, पानसारी के दुकान पर जो पान में यूज होता है या फिर जो तंबाकू में यूज होता है गीला वाला, वो आप यूज कर सकते हैं। अगर वो नहीं मिलता है तो जो घर के पुताई के लिए जो सूखा चूना आता है वो आप लेकर के आइए। एक छोटा सा डला जो है आप पानी में रख दीजिए, पानी में डाल करके रख दीजिए। कोशिश करें कि मिट्टी के बर्तन में रखें पानी भर करके, और उसको कम से कम 20 दिन तक रहने दीजिए। 20 दिन के बाद उसकी तासीर बिल्कुल ठंडी हो जाएगी और उसके बाद जो है पानी को निकाल दीजिए और फिर उसके बाद उस चूने का सेवन कीजिए। वो बिल्कुल 1 नंबर का चूना आपके लिए बन जाएगा। ज्यादा टेंशन नहीं लेना है तो आप किसी भी पान के दुकान से चूना लेकर के आइए। फिर पंसारी के दुकान पर 1 रुपए का जो है पैकेट मिलता है, जो कि कम से कम कई साल आपका चलेगा। जब वो सूखता है तो आप उसको पानी डालते रहिए, उसके अंदर हल्का हल्का गीला रखिए, उसके बाद जो है आप उसको सेवन करते रहिए। बिल्कुल किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं आएगी। और आप इसको जो है किसी भी चीज में ले सकते हैं। अगर जूस ले रहे हैं तो उसमें भी आप ले सकते हैं। मात्र 1 ग्राम होना चाहिए, यानी कि गेहूं के दाने के बराबर ज्यादा नहीं लेना है। लोग कहते हैं कि पेट खराब होने लगा, पेट काट देगा, मुंह काट देगा, ऐसा नहीं है। अगर ज्यादा लेंगे तो ये सब प्रॉब्लम आएगी। मात्र आपको 1 ग्राम ही लेना है। 1 ग्राम सिर्फ आपको ये बहुत बड़ी औषधि के रूप में काम करेगा। आपके बॉडी में कैल्शियम को पूरा करेगा, बहुत सारे प्रॉब्लम से दूर करेगा। अगर आपको जानना है कि कितने सारे प्रॉब्लम दूर होंगे तो मैंने चूना खाने पर बिल्कुल सेपरेट वीडियो बना रखा है, आप उसको देख लें, आपको समझ में आ जाएगा प्रॉपर तरीके से कि चूना खाने से क्या क्या बेनिफिट्स होने वाला है। तो आप चूना खाइए। जूस में आप ले सकते हैं
कुछ नहीं है तो दाल में डाल करके ले सकते हैं, नहीं है तो सब्जी खाते हैं उसके साथ में मिला करके ले सकते हैं, कुछ नहीं तो आप पानी के साथ ले सकते हैं। अगर पानी के साथ सुबह सुबह खाली पेट अगर आप लेते हैं तो ये आपके लिए बहुत ही बेहतर होगा, लेकिन स्वाद थोड़ा सा चेंज हो जाता है जिसकी वजह से लोग नहीं ले पाते हैं। तो ये जरूरी नहीं है, आप कैसे भी चूना को ले सकते हैं। और उसके बाद ये सब कुछ लेने के बाद अगर इमीडिएट आराम चाहिए, जोड़ों में काफी दर्द हो रहा है, तो आप पतंजलि का चंद्र प्रभावटी लेकर के आइए और सुबह शाम खाने के बाद एक एक गोली इसका सेवन कीजिए, तो जो दर्द है इसमें आपको राहत मिल जाएगी। और बाकी जो भी मैंने बताया डाइट्स वगैरह आप इसको करते रहिए, कैल्शियम की कमी आपके बॉडी से दूर हो जाएगी और आपकी हड्डियां बिल्कुल मजबूत हो जाएंगी। कभी भी किसी भी प्रकार का दर्द नहीं होगा, आपके हड्डियों से आवाज नहीं आएगी। क्योंकि काफी लोग कमेंट कर रहे थे कि हमारे पिताजी या फिर हमारे दादाजी के जो है हड्डियों से आवाज आती है, हमारी मम्मी के हड्डियों से कड़कड़ाहट की आवाज आती है। तो आप इस तरीके का आहार लें, चूना उनको खिलाइए, तो इस टाइप की जितने भी प्रॉब्लम है कैल्शियम की कमी दूर होते ही बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगी। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आया होगा कि आपको क्या करना है, और अगर फिर भी कोई भी कंफ्यूजन है प्लीज कमेंट कीजिए, मैं इसका जवाब दूंगा। और दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में बताएं। अगर ये वीडियो चले तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, क्योंकि मैं इस टाइप की बहुत सारी वीडियो लेकर के आने वाला हूं जो आपके जीवन को बिल्कुल स्वस्थ, सुखमय और खुशहाल बनाने में मदद करेगा। तो दोस्तों इस वीडियो में कितना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, खुशहाल रहिए और दवाओं से मुक्त होने के लिए इस चैनल के साथ बने रहिए, क्योंकि मेरा मानना है कि स्वस्थ शरीर में ही सुंदर मन का वास होता है। तब तक के लिए थैंक यू, हैव ए नाइस डे, बाय बाय।